हरे कृष्णा योग मंदिर में आप सभी का स्वागत है। हमारा आज का सब्जेक्ट है कोल्ड अटैक, ठंड का आक्रमण। ठंड से बचने के लिए कई उपाय हैं। उसके लिए मैं एक वीडियो में ऑलरेडी सब डिटेल में बताकर आई हूँ। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगी। यहाँ मैं बात करूँगी कलर थेरापी से कैसे ठंड के आक्रमण से बचा जा सकता है। कलर को लगाने के लिए कुछ ज़रूरी सावधानियां बरतनी होगी, जैसा कि आपको गुड क्वालिटी के मार्कर या स्केच पेन की ज़रूरत पड़ेगी। आप इसे दिन में 4 घंटे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेडीज़ अपने पीरियड्स के साइकिल में और प्रेगनेंसी में इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करें। और ट्रीटमेंट के बाद अगर कुछ इरिटेशन जैसा फील होता है तो कलर को वहाँ से तुरंत हटा देंगे। और कलर थेरापी दिन के टाइम में काफ़ी इफ़ेक्टिव होती है। यह थेरापी सपोर्टिंग थेरापी है। लेफ़्ट एंड बैक साइड थंब के नेल के सराउंडिंग आपको लाइट ब्लू कलर से आउटलाइन बना देनी है, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। आशा करती हूँ यह कलर थेरापी आपको काफ़ी उपयोगी साबित होगी। मुझे अपने अनुभव कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर से शेयर करें। हमेशा स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, प्रेम से रहें।